यही एक गलती हर बार करता हूँ मैं, जिसके मिलने की उम्मीद भी नहीं, उसी का इंतजार करता हूँ मैं। यही एक गलती। बहुत बहुत शुक्रिया। तो इस शेर से आप लोगों ने भली भांति अंदाज़ा लगा लिया होगा कि आज जो बातें हैं बेहद अतरंगी, बेहद ताबड़तोड़ होने वाली हैं। और मेरा मानना है कि बतौर शायर, बतौर कलाकार, हम बहुत से मौज़ूओं पर अपने ख़यालात जो हैं वो पेश करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मज़ा जो पढ़ने का, लिखने का, सुनने का, सुनाने का आता है, वो इश्क, मोहब्बत और दर्द की बातों पे ही आता है। और शायद इसीलिए मेरा नाम थोड़ा दर्द भरा भी है। मानते हो कि नहीं मानते हो? बिल्कुल। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए एक शेर सुनाऊँगा, उसके बाद चंद गज़लों से अपनी आपका तारुफ़ कराऊँगा। तो मुलाहिज़ा फ़रमाइएगा कि इस मोहब्बत की कहानी में अहम किरदार नहीं मिलता, जिस पर आज भी उधारी है दिल की, वो कर्ज़दार नहीं मिलता। इस मोहब्बत की कहानी में अहम किरदार नहीं मिलता, जिस पर आज भी उधारी है दिल की, वो कर्ज़दार नहीं मिलता। बिछड़े तो बड़े अदब से बिछड़े थे दोनों, बिछड़े तो बड़े अदब से बिछड़े थे दोनों, तभी इस हादसे का कोई ज़िम्मेदार नहीं मिलता। शुक्रिया। तो जैसा कि मैंने आपको कहा, चंद गज़लें हैं, आप सबको मंसूब कर रहा हूँ। मतला और चंद शेर देखिएगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि कलाकार को सबसे ज़्यादा खुशी तब मिलती है जब उसकी जो ऑडियंस है, उसे जो सुनने वाले हैं, वो उसकी हौसला अफजाई अच्छे से करें। तो पसंद आए तो दाद ज़रूर दे दीजिएगा, और अगर ना आए तो भूल चूक माफ़ करिएगा। चलिए शुरू करता हूँ। बेगैरत बेवजह से अफसाने हो गए थे हम, सबक ये लेकर सियाने हो गए थे हम। बेगैरत बेवजह से अफसाने हो गए थे हम, सबक ये लेकर सियाने हो गए थे हम। और बेबाक याद आता है वो बेपरवाही का दौर, जब एक बेवफा के दीवाने हो गए थे हम। जब एक बेवफा के दीवाने हो गए थे हम। और आप में से कोई शराब पीता है? बोलोगे तो नहीं वैसे, चलो शेर ही सुन लो। हाँ, बोलता कोई नहीं है। तो शेर अर्ज कर रहा हूं कि होठों से पिलाकर शराब का तलबगार बनाया जिसने, होठों से पिलाकर शराब का तलबगार बनाया जिसने, बाद उसके सर बसर में खाने हो गए थे हम। और जीते जी तो जान उसे जान ना कह सके, जीते जी तो जान उसे जान ना कह सके, किसी से इस कदर बेगाने हो गए थे हम। और मक्ता देखिएगा आखिरी शेर कि बेवक्त ही बेचैन करता रहेगा ख्याल ये कसक, बेवक्त ही बेचैन करता रहेगा ख्याल ये कसक, छोड़ना लाजमी था उनका, अब पुराने हो गए थे हम, अब पुराने हो गए थे हम। बहुत बहुत शुक्रिया, ऐसे ही दाद देते रहें। मतलब देखिएगा एक और कि बात इतनी कि अब हमारी बात नहीं होती, मेरी सहर गुम है उसकी रात नहीं होती। बात इतनी कि अब हमारी बात नहीं होती, मेरी सहर गुम है उसकी रात नहीं होती। और ए दिल तुझे क्यों भाते हैं वो लोग, ए दिल तुझे क्यों भाते हैं वो लोग, जिनकी मोहब्बत समझने की औकात नहीं होती। शुक्रिया। जी रहे हैं और आगे भी जी लेंगे तेरे बिना, जी रहे हैं और आगे भी जी लेंगे तेरे बिना, मगर जाना सिर्फ सांसें लेना ही तो हयात नहीं होती। और कैसे कहें कितनी तकलीफ होती है सबको ये कहने में, मेरा दर्द है महसूस करो कि कैसे कहें कितनी तकलीफ होती है सबको ये कहने में कि जान अब तेरी मेरी मुलाकात नहीं होती, कि जान अब तेरी मेरी मुलाकात नहीं होती। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे लगता है शेर बेहतर है लेकिन दाद इतनी अच्छी नहीं आ रही, तो प्लीज़ उठ जाइए। तो एक और गज़ल आपको सुनाना चाहूँगा। मतलब देखिएगा कि लुफ्त उठाया जा रहा है जुदाई का, फिर किस्सा है वही पुराना बेवफाई का। लुफ्त उठाया जा रहा है जुदाई का, फिर किस्सा है वही पुराना बेवफाई का। दिल में खंजर और चेहरे पर मुस्कान तान कर चलो, दिल में खंजर और चेहरे पर मुस्कान तान कर चलो, मियाँ ये जमाना नहीं है भलाई का। बहुत बहुत शुक्रिया। तो रवि भाई के नाम कर रहा हूँ। ये जो अगला शेर है, इनका बहुत ही ठेठ मिजाज है, तो ये शेर भी बड़ा ठेठ है। कहा है कि हिजर काट दे और रकीब को भी जला डाले,
हिजर जानते हो, हिजर जुदाई को कहते हैं, और रकीब हम उस शख्स को कहते हैं जब आपकी महबूबा आपको छोड़कर किसी और के पास जाती है, आपका कंपेटिटर। तो हिजर काट दे और रकीब को भी जला डाले, कब होगा आविष्कार ऐसी दवाई का। और मैं उसकी बारात में भी बेधड़क नाचा था यारों। दर्द है कि मैं उसकी बारात में भी बेधड़क नाचा था यारों, पता तक ना लगा किसी को मेरी तबाही का। यहाँ उसकी लौट आने की मिन्नतों के सजदे हैं। वापस बुलाते हैं ना अपनी महबूबा को कि यहाँ उसके लौट आने की मिन्नतों के सजदे हैं, वहां हो रहा है जश्न उसकी गोद भराई का। बहुत बहुत शुक्रिया। तो मुझे लगता है, उम्मीद करता हूँ कि इन गज़लों से माहौल को मैंने थोड़ा गर्म कर दिया है। और अब एक नज़म है जो आपके आगे पेश करना चाहता हूँ, जिसका उन्वान है उसे मेरी शायरी समझ नहीं आती। तो बतौर शायर मेरे दोस्त बैठे हैं, आप लोग रिलेट करेंगे इस चीज़ से कि कई दफ़ा हम उन लोगों के लिए लिखते हैं जिनका अदब से और साहित्य से कोई लेना देना नहीं होता, तो फिर हम जो अपने जज्बात उनके लिए लिखते हैं उन्हें वो समझ ही नहीं आते। तो अब मैं आपके नज़र कर रहा हूँ ये जो नज़म है, और आप मेरे साथ पढ़ने की कोशिश करिएगा, क्योंकि इसमें मैं बार बार कहूँगा कि उसे मेरी शायरी समझ नहीं आती। ठीक है? तो मुलाहिज़ा फरमाइएगा कि मरता हूँ मैं बेतहाशा किसी पर ये बात जानकर भी उसकी जान नहीं जाती। क्या करूँ मैं मजबूर हूँ दोस्तों, उसे मेरी शायरी समझ नहीं आती। चीख उठती है रूह मेरी उसे वापस बुलाने की दलील में। ये कैसी कहानी है मेरी जिसमें मोहब्बत पे के नाम पर हो रहा जलील में। बस एक ख्याल ने जीना मुश्किल कर रखा है आजकल, बस एक ख्याल ने जीना मुश्किल कर रखा है आजकल। हूँ आशिक उसका या अदालत में उसकी कोई वकील में। उसे मुझे नकारने के सारे बहाने अब रट चुका हूँ मैं, उन्हीं को बार बार सुनकर अब पक चुका हूँ मैं। मेरी मोहब्बत उसकी सहूलत के आगे हार जाती है, मेरी मोहब्बत उसकी सहूलत के आगे हार जाती है। अब हार हार के दोस्तों थक चुका हूँ मैं, हार हार के दोस्तों थक चुका हूँ मैं। फ़कत इंतज़ार ही है उल्फत मेरी मालूम है मुझे, पर नादान हूँ जो अपने दिल को उसके कदमों तले रख चुका हूँ मैं। एक वो है जो खाना बदोशियों में जीता है, और एक मैं हूँ जिसकी हर गली उसी की दहलीज को है छू कर जाती। मेरी बदकिस्मती तो देखो, जिसने शायर बनाया उसे ही मेरी शायरी समझ नहीं आती। शुक्रिया। आकर मोहब्बत कई बार मेरी चौखट पर रो गई, कमी क्या रही मेरी चाहत में जो तू किसी गैर की हो गई। और तुझे लिखता हूं तो पन्ना पन्ना पूछता है, तुझे लिखता हूं तो पन्ना पन्ना पूछता है, कसक वो तेरी नायाब मोहब्बत आखिर कहाँ खो गई। बात रुसवाई की है अब क्या ही कहें, जो मेरे लिखे पुराने खतों की खुशबू से नहीं भागती। जैसे कि मैंने कहा, जिसने शायर बनाया उसे ही मेरी शायरी समझ नहीं आती, उसे मेरी शायरी समझ नहीं आती। शायद अब मिलना दोबारा ना होगा, शायद अब ये दर्द और गवारा ना होगा। हकीकत में ना सही तुझे आशारों में लिखते रहेंगे, फकत यादों से तुम्हारी अब गुजारा ना होगा। कितना अच्छा होता ना यारों, घर मेरे टूटे उजड़े ख्वाबों की ताबीर को भी वही सजाती। खैर क्या फायदा इन बेकार की बातों का, उसे मेरी शायरी समझ नहीं आती। बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों, अपनी जगह लेने से पहले ना एक गज़ल आप सबके नज़र करके जाना चाहूँगा। यकीन मानिएगा कि बहुत कम वक्त हुआ है मुझे गज़लकारी करते हुए, लेकिन ये सबसे अच्छी गज़ल है मेरे मानने में जो मैंने लिखी है। तो आप जानते हैं, पसंद आए तो दाद दीजिएगा, ना आए तो भूल चूक माफ़ कीजिएगा। तो मतलब देखिएगा कि हासिल क्या ही हुआ तेरे आने के बाद, फ़कत मलाल ही हुआ तेरे जाने के बाद। यहाँ ज़माने भर से लड़ जाने का रुतबा है। सुनो दोस्तों, यहाँ ज़माने भर से लड़ जाने का रुतबा है, वहाँ याद आते हैं उसे हम ज़माने के बाद। ये तेरा हुस्न भी मेरी जान है कुछ ही दिनों का मेहमान। लड़कियां हुस्न पर आप गुरूर करते हो, सुनो कि ये तेरा हुस्न भी मेरी जान है कुछ ही दिनों का मेहमान, एक फूल ने कहा उससे मुरझाने के बाद। बहुत शुक्रिया। और मेरी ये दोस्त बैठी हैं ऑडियंस में, राबिया जी, ये वुमेन एम्पावरमेंट पे लिखती हैं, तो इनको नज़र एक शेर कर रहा हूँ जो कि हमारे देश की कई ज़िलों में आज भी असलियत है कि देखो साला मर्दानगी पर मशवरे देता फिर रहा है, देखो साला मर्दानगी पर मशवरे देता फिर रहा है, घर बैठी औरत पर हाथ उठाने के बाद। धोखा
बेवफाई, दर्द और आंसू। धोखा, बेवफाई, दर्द और आंसू, बस यही मिलता है प्यार में पड़ जाने के बाद। और मेरे आदित्य भाई हैं, इनका बहुत ही नाजुक मिजाज है पेश करने का। इन्हें एक शेर नजर कर रहा हूं कि जीते जी तो जान आपने कदर तक ना की, जीते जी तो जान आपने कदर तक ना की, अब मलाल कैसा हमारे मर जाने के बाद। और शायरों सुनो कि ये घंटे भर में लिखी हुई गजलें इस महफिल में नहीं चलती मेरे दोस्त। ये घंटे भर में लिखी हुई गजलें इस महफिल में नहीं चलती दोस्त। यहाँ वाह वाही मिलती है लहू बहाने के बाद। और मक्ता देखिएगा, आखिरी शेर है। ये शेर नहीं है, ये मैं अपना दिल आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ, रख रहा हूँ, तो इसका मान रखिएगा कि जमाने भर में बात ये शुमार हो गई, जमाने भर में बात ये शुमार हो गई, कसक बर्बाद हो गया तुझे चाहने के बाद, कसक बर्बाद हो गया तुझे चाहने के बाद। तो दोस्तों बस जाने से पहले एक ख्याल आपकी नज़र करके जाना चाहता हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि ये जो शायरी है ये आप मेरे साथ पढ़ें, ठीक है? तो अर्ज कर रहा हूँ कि दिल ही तो टूटा है जाने दो, आज मेरे अंदर मुझी से कोई रूठा है जाने दो। फिर से, दिल ही तो टूटा है जाने दो, आज मेरे अंदर मुझी से कोई रूठा है, रंजो गिला किसी गैर से क्यों करें हम, हमको तो अपनों ने लूटा है जाने दो।